अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक हो? एक मोबाइल का डब्बा तेरे वीडियो। अस्सलाम वालेकुम से उस्ताद जी, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? मैं हाँ फ़कीर बख्श, तुसा लिखते फिर यूट्यूब चैनल फ़कीर बख्श व्लॉग। तो वीडियो शुरू करें तो पहले मेरे चैनल कर सब्सक्राइब तो वला शुरू करें तो अज की मज़ेदार वीडियो व्यूवर। अज का टॉपिक ये है कि मैं मोटरसाइकिल भरवाना पाया, मोटरसाइकिल का मोबाइल चेंज करवा दूँ, मोटरसाइकिल की ट्यूनिंग करवा दूँ, मोटरसाइकिल की सर्विस करवा दूँ। उस्ताद हबीब वाली दुकान पर आप जुलदूँ उतनी मोटरसाइकिल सर्विस करें उस्ताद हबीब वाली दुकान पर। हाली आप अड्डा नंबर 2 दे उत्ते जुलदे पे मोबाइल गिना मोटरसाइकिल का आप वाल मिल दूँ, ठीक है? अब अड्डा नंबर 2 दे उत्ते आगे से ये सामने भाई की शॉप है, एक मोबाइल गिनतू सलाम बने। अस्सलाम वालेकुम भाईजान, क्या हाल है? ठीक हो? एक मोबाइल का डब्बा तेरे वीडियो। और मोबाइल का डब्बा की जैसे बाद अभी शॉप जियो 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 जियो। भैया क्या सारी शॉप थी भरे वजो उस्ताद हबीब वाली शॉप पे आ गए। उस्ताद हबीब की शॉप है, उस्ताद हबीब आप है शिगिर्द करे। अस्सलाम वालेकुम से उस्ताद हबीब का शिगिर्द करे। मोटरसाइकिल खरीद से मोबाइल घंटे हैं, मोबाइल चेंज थी से और इनकी ट्यूनिंग थी से उस्ताद हबीब का शिगिर्द ट्यूनिंग करे से इंदी तो बाकी मोबाइल चेंज करे से तो बाद वाल सर्विस करे सो। उस्ताद हबीब आप कितना है? अच्छा उस्ताद हबीब भी और आ गए। अस्सलाम वालेकुम से उस्ताद जी, क्या हाल है? ठीक हो? तबीयत से ठीक है? और सुनाओ ठीक हो? माशा उस्ताद हबीब आगे से ट्यूनिंग करवाने पियो, मोबाइल चेंज करवाने पियो, तो सर्विस करे तो अवल उस्ताद हबीब को ना होंगे शिगिर्द बेटा ये करना पे उस्ताद हबीब आप ही आ गए। माशाल्लाह उस्ताद हबीब की प्यारी खूबसूरत शॉप है भी। मोबाइल चेंज नहीं करवाया 3 महीने थी है और भाई ना मोबाइल चेंज करवाने पे एक तो मोबाइल काला थी है या फिर सही कर उम्मीद है काला थी जान से ज़्यादा 3 महीने थी है ये वजह से मोबाइल चेंज नहीं करवाए भाई। अभी ट्यूनिंग कर गए ने कारपेटर खोली करे भाई जो दिखावा तो भाई कारपेटर खोली करे कारपेटर सेट करना पे नवी बार मोबाइल निकलता पे नवी बार मोबाइल निकलता पे काला थे पे मैं देखा क्या मोबाइल काला थी वैसे वहीं वजह जाकर काला थे पे ये 3 महीने थी गए ता काला थे पे है ना ज़्यादा देर चल गई। अच्छा ज़्यादा देर व्यूवर चल गई भैया के जो ही वजह जाकर वो थी मोबाइल थी पे कारपेटर साफ करे ना पे घर आके ना घर वन के चेक बोलूँ घर वन के लोग बैंड काट रहे नहीं हरन वाल खराब थी ना क्यों अलग थूल और ना बैटरी का कोई मसला है करंट था इस पे फाइनली भी उस्ताद हबीब वो फिट करना पे पहले पहले वाले भाई फिट करना पे इन ट्यूनिंग के उस्ताद हबीब आप फिट करें थी है ट्यूनिंग थी है मोबाइल चेंज करते आप इन सर्विस करें इन मोबाइल चेंज थी गए ट्यूनिंग भी थी है सर्विस करना क्यों हाली बार थोड़ा टाइम लैप्स तो बाद में सर्विस देते हैं हाली कितना थोड़ा टाइम लैप्स लगेगी। जियो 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 जियो
फाइनली व्यूअर ने मोबाइल चेंज थी गई, ट्यूनिंग थी गई है, सर्विस भी थी गई है। तो टैबलेट लेके दे आप जो घर टीवी लोग बैंड कर तो घर वहीं पे फाइनली व्यूअर उस्ताद हबीब अली ना दुकान करे वापसी वाला है घर वाली साइड आ टॉपिक ये हुआ कि मोबाइल चेंज करावा, ट्यूनिंग करावा, सर्विस करा। अब गाड़ी ओके कार छोड़िए से पाई थी भी लोग द एंड करें भी। अगर आज की वीडियो तुमको अच्छी लगी है तो मेरे चैनल कर देना सब्सक्राइब। आप मिलसूँ नवी वीडियो, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, ओके बाय।